तो तैयार है हमारा मज़ेदार सूजी का हलवा। इसको ज़रूर ट्राई करें, ये बहुत मज़े का बनता है। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय किचन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। तो आज हमारे किचन में बन रहा है सूजी का हलवा। तो चलिए आइए देख लेते हैं उसके लिए हमें किन चीज़ों की ज़रूरत है। 1 कप यहाँ पे मैंने सूजी का लिया है। 1 ही कप चीनी का लिया है। आप चाहें तो आप चीनी कम ज़्यादा कर सकते हैं। 4 टेबल स्पून मेरे पास यहाँ पे देसी घी है। 2 टेबल स्पून मेरे पास अखरोट है। 2 टेबल स्पून मेरे पास बादाम है कटे हुए बारीक। और 2 टेबल स्पून मेरे पास यहाँ पर नारियल है। तो चलिए यहाँ रेसिपी स्टार्ट करते हैं बनाना। तो एक पैन लेंगे, पैन में सबसे पहले डाल देंगे घी। ये देसी घी है मेरे पास, आप चाहे तो आप बटर भी ले सकते हैं। इसको गर्म कर लेंगे और अब इसमें ये सारी सूजी डाल देंगे। तेल से चम्मच हिलाते हुए आप सूजी को फ्राई कर लेंगे डार्क ब्राउन कलर आने तक। मीडियम टू हाई फ्लेम है मेरी और इस पर हम इसे डार्क ब्राउन कलर कर लेंगे इसका सूजी का। सूजी का कलर चेंज हो गया है। मसलसल चम्मच हिलाते हुए इसे 5 मिनट और फ्राई करूंगी मैं। तो चलें यहाँ पर सूजी फ्राई करते हुए मैं आपको इसके कुछ फ़ायदे भी बता देती हूँ। सर्दियों में जैसे मौसमी गला ख़राब रहता है तो उसमें आप सूजी का हलवा बना के खाएं। ये पतला सा हलवा बनेगा, ये गाढ़ा नहीं बनेगा। और आपने इसे गरम गरम जो है वो इंटेक कर लेना है और इससे आपके गले को काफ़ी फ़र्क पड़ेगा। अगर आपका गला अंदर से पका हुआ है या ख़राश है तो आप इस हलवे को खाएंगे तो ये खाने के फ़ौरन बाद ही 100% गारंटी है कि आपका गला जो है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा इंशाल्लाह। और इसको ज़रूर ट्राई करें, ये बहुत मज़े का बनता है। ये पतला सा हलवा बनेगा, इसको हमने थिक नहीं करना। 1 कप सूजी का लिया है तो इसमें 4 गुना जो है पानी जाएगा, मतलब कि 4 कप पानी जाएंगे 1 कप सूजी में। ठीक है, तो ये देखें ये इसका कलर चेंज हो गया है। अब इसमें हम पानी डाल देंगे। तो पानी को बहुत एहतियात से डालेंगे इसमें। इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। यहाँ पर लो फ्लेम है मेरी। मिक्स करने के बाद इसकी फ्लेम जो है हम दोबारा से मीडियम कर देंगे। जाने मिक्स हो गया, अब इसकी फ्लेम मीडियम करेंगे और साथ ही इसमें ये चीनी डाल देंगे। इसको भी मिक्स करेंगे। अब इसे तब तक पकाएंगे जब तक जो सूजी है वो पानी में सही तरह से एब्जॉर्ब ना हो जाए। मुसलसल चम्मच हिलाते रहिएगा। अगर आपने हल्का सा भी चम्मच हिलाना छोड़ा तो वहीं पर आपकी ये जो सूजी है नीचे लग जाएगी पैन के साथ। ये देखिए हमारा हलवा जो है ये पकना शुरू हो गया है। इस स्टेज में आके हम ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे अपने और थोड़े से बचा के रखेंगे ऊपर से गार्निशिंग के लिए। हमारा हलवा रेडी हो गया, अब इसे निकाल लेंगे। तो ये देखिए ऐसे पतला सा हलवा आप बनाएं और अगर आपका गला ख़राब है तो आप इसको खाएंगे तो आपका गला फ़ौरन ठीक हो जाएगा। आपने इसे गरम गरम खाना है। तो तैयार है हमारा मज़ेदार सूजी का हलवा। इसको ज़रूर ट्राई करें, ये बहुत मज़े का बनता है। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें फॉर डेली रेसिपी। ओके, टेक केयर। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़।